नमस्कार आपण पाहत आहात न्यूज लाईव्ह अहमदनगर दारुल उलुम रजा ए प्रमाणे स्वातंत्र्य दिवस मोठ्या उत्साहात साजरा अहमदनगर दरवर्षीप्रमाणे यावर्षीही पंधरा ऑगस्ट दोन हजार चोवीसला ला आपल्या भारत देशाचा स्वातंत्र्य दिन हा दारुल उलूस रजा ए मेहबूब इथे ध्वजारोहण करून साजरा करण्यात येतो यावेळी मद्रसातील विद्यार्थ्यांनी मुकुंदनगर या, या उपनगरातून स्वच्छ गणवेशात प्रभात फेरी काढली त्यांच्या हातात तिरंगा मोठ्या दिमाखात फडकत होता तसेच सदर रॅली मार्गक्रमण करताना राष्ट्रीय व भारत देशाचे जयघोष आणि मद्रसाच्या मुख्य मैदानावर चकलंबा शरीफचे हजरत मेहबूब मिया का शुभ हस्ते ध्वजारोहण करण्यात आले यावेळी उपस्थित मान्यवरांनी विद्यार्थ्यांना शुभेच्छापर मार्गदर्शन केले मद्रसातील मुफ्ती फाईकुल कादरी साहेब यांनी भारतीय स्वातंत्र्य लढ्यातील मुस्लिम उलेमा व अल्लामा फजल ए हक यांचे योगदान विशद केले त्यानंतर येथील विद्यार्थ्यांनी राष्ट्रीय देशप्रेमावर आधारित गीत तसेच इंग्रजी भाषेतही भाषण केले शेवटी संस्थेच्या वतीने विद्यार्थ्यांमध्ये मिठाई वाटपाने कार्यक्रमाचा समारोप झाला या प्रसंगी अहमदनगर मनपाचे ज्येष्ठ नगरसेवक बाळासाहेब बोराटे अहमदनगर शहर जिल्हा राष्ट्रवादी काँग्रेस शहरचंद्र पवार पक्षाचे अध्यक्ष माजी महापौर अभिषेक कळमकर शहर अध्यक्ष मालपाणी साहेब राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टी अल्पसंख्याक विभागाचे प्रदेश उपाध्यक्ष सय्यद साबीर अली शहर युवक काँग्रेस जिल्हा अध्यक्ष पैलवान मोसीम शेख काँग्रेसचे युवा नेते अनवर सय्यद विखे पाटील शाळा मुकुंदनगरचे मुख्याध्यापक श्री म्हस्केसर केडगावचे हाजी मणियार साहेब अल्पसंख्याक का युवक काँग्रेसचे अध्यक्ष अकदसभाई रुग्णमित्र नादिर खान अहमदनगर सोशल क्लबचे संस्थापक अध्यक्ष नईम सरदार काँग्रेस पक्षाचे मोहम्मद मुबीन वलिउद्दीन शेख आर्किटेक्ट फिरोज शेख युवक काँग्रेस सोशल मीडिया प्रमुख सागर इरमल नूर क्रॉकरीचे संचालक मोहम्मद हुसेन आलमगीर न्यूजचे संपादक जहीर सय्यद पत्रकार फजल शेख खतने कादरिया ग्रुपचे सर्व सदस्यांसह मुकुंदनगर भागातील काही ज्येष्ठ नागरिकांसह विविध क्षेत्रातील मान्यवर मोठ्या संख्येने उपस्थित होते कार्यक्रम यशस्वीतेसाठी संस्थेचे विश्वस्त खलिफा ए मनसुरे मिल्लत पिरे तरीकत हजरत हाजी शेख बाबर चांद कादरी रजवी मेहबूब रब्बानी शेख नदीम कादरी रजवी शेख रफिकभाई केडगाव सय्यद अलीमुद्दीन शेख अब्दुल कादिर शेख तहनूर कादरी मौलाना शाहिद कादरी रजवी मुद्दरिस हाफिज व कारी रेहान रजा नदीम फरियाद बागपान, रजा फरियाद बागवान अरीब शेख आफ्ताब रजा इत्यादि प्रयत्न के लिए रज़ाए महबूब में आज 15 अगस्त जो तो मनाई गई और 15 अगस्त हमारे आजादी का जो तो दिन है दारुलूम रजाए महबूब के आराकीन ट्रस्टियान उलमाए कराम हर साल जो तो यहाँ योम आजादी मनाते हैं और हमारे देश के झंडे को जो तो हम तमाम हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई तमाम जाति धर्म के लोग आकर यहाँ सलामी देते हैं जैसा कि कि अभी साहब ने बताए कि यहां हम एकजहती पेश करते हैं और ये हमारे देश में कौमी एकजहति की एक दलील है कि 15 अगस्त 26 जनवरी के मौके पर हम तमाम लोग जो तो इकट्ठा होते हैं ही जाति धर्म के लोग इकट्ठा होते हैं और हमारे देश के आ, मान सम्मान को लेकर सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा का जो तो हम तराना पढ़ते हैं और यहाँ पर जितने मानने और आते हैं हर साल की तरह इस साल भी बहुत सारे मान्यवर और आए थे और उन मान्यवरों से सैयद साबिर अली साहब ने और हाजी बाबर साहब और अराकी ने दारुलूम रज़ाई महबूब यानी ट्रस्टिया ने दारुलूम रज़ाई महबूब ने जो तो एक दरखास्त पेश की हर साल जो तो बच्चे तालीम हासिल करके आलिम हाफिज और स्कूल की स्कूल की तालीम भी होती है जिसमें जो तो कंप्यूटर कुछ बच्चे बने कुछ डॉक्टर बने कुछ इंजीनियर बने कुछ इंजीनियरिंग का कोर्स कर रहे हैं तो हमारी दुआ है दारुल यह महबूब दिन दोगुनी रात चौगनी उगनी तरक्की याता फरमाए और हमारे मुल्क हिंदुस्तान में अमन और शांति और कौमी यजहती कायम और दायम रहे जय हिंद जय महाराष्ट्र साल की तरह इस साल भी पंद्रह अगस्त के मौके पर रजा महबूब दारोलम रजाए महबूब की यहाँ पंद्रह अगस्त का प्रोग्राम मनाया गया यहाँ पर बोरोटे अभिषेक कर हमारे भाई हजरत महबूब मिया कादरी साहब और काफी और लोग यहाँ पे उपस्थित थी सबकी तो ये तो हम सब जाति सलो का हम लोग सब हर साल करते हैं। हर समाज के लोगों को लेके यहाँ पे काम करते हैं इसी में काम करते हैं बरकत तमाम आराकिन के जानिब से जो आज ये प्रोग्राम रखा गया पंद्रह अगस्त का आजाद योम आजादी का ये हर साल हम रखते हैं और हमारे कई मेहमान बुलाते हैं जिनमें से हमारे खसूसी मेहमान हमारे सरकार सैयद महबूब मियाँ कादरी चकलम्बा वाले जिनकी हर तकसी है वो और हमारे सैयद साबिर अली साहब सिविल लड़कों वाले और बाकी हमारे बहुत सारे यहाँ पर तशरीफ आए लाए और उन्होंने अपने अंदाज अपने अपने अंदाज में खूब अच्छे अंदाज में इदारे को सराहाया इदारे का काम देखा और इस इदारे में क्या तरक्की हो गई ये भी देखे तो अभी इस इदारे को आगे क्या तरक्की चाहिए हमने उनको वो भी बताया तो अलहमदिल्ला किसी ने वादे किए कि हमारे पीछे बहुत सारे काम अभी बाकी है वो काम भी हो जाए ताकि हम आने वाले 25 सफर से आला हजरत के मौके पर हम निजा नाजिम इसका प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं आलिम दर से निजामिया का दर से निजामिया आलिम बनाने का कोर्स चालू कर रहे हैं तो उसमें हमारे लिए थोड़ी मदद हो जाए उसमें थोड़ी हमारी तरक्की हो जाए तो वो प्रोग्राम हम करने के लिए हमारे थोड़ी को हेल्प चाहिए थी तो ये हेल्प अदा करें इन शाह नहीं तो अल्लाह और उसका रसूल हमारे लिए काफी है हमारे बुजुर्न दिन काफी है हमारे औलादम काफी है, है। पंचतन पाक काफी है बस इस, इस बात पर मैं खुश हूँ कि आज हमारे पूरे आरा के यहाँ पर जमा होकर इन तमाम हजरात का शुक्र अदा करते हैं और हम सब उनका आने वालों का शुक्र अदा करते है हमारे सैयद साबिर साहब का हमारे हजरत का सबका शुक्र अदा करते हुए ये इस इधारे को चलाने के लिए बड़ी मेहनत और मुशक्कत भी कर रहे हैं, हमारे इस इदारे के जो मेन है यानी हमारे मोहम्मद शाहिद रजा साहब इन्होंने इनकी इनकी बड़ी इनकी बड़ी मेहनत है जद्दोजहद है हम उनका भी शुक्र अदा करते हैं ताकि ये इदारे को और राज, दिन दो दिन रात चौधरी तरक्की मिले हाँ जी असल रहमत और जय हिंद जय मा अल्लाम र्ल व आज महबूब इनकी ओर से हर साल की तरह शोर और उल्लास के साथ में कौम आज़ादी 15 अगस्त का दिन मनाया जाता है और हर हर साल मुकुंद नगर में रैली की जाती है त्या ठिकाणी जो झंडाबंधनाचा कार्यक्रम असतो वेगवेगळे कार्यक्रम असतात त्याला साहेब त्यांचे सर्व मित्र परिवार त्यांचे असतात त्यांना येताना दरवर्षी वेगवेगळ्या ऍक्टिव्हिटीज दिसतात असं आमच्या महापौरांनी सांगितलं की इतर ज्या मदत लागत ते आम्ही करून त्याला मी कटिबद्ध आहे की त्यांनी शब्द दिले महापौरांनी त्याला कुठलेही आमचं मला एक आठवतं की माझी ह्या कोविड मध्ये आले मला काही आपले आमदार त्यांनी सांगितले की या ठिकाणी मुलांना यूपी पाठवायचं होतं मुलं होते त्याच्या लोकांनी मला तिथं संधी भेटली काम करतो भरण साहेबांनी या ठिकाणी खूप उत्तम मार्गदर्शन केलंय म्हणून आम्ही काय असं वेगळं आणि उत्तम बोलणार आहे असं काय मला वाटत नाही तर या देशामध्ये अठ्याहत्तर वर्ष पूर्ण होता थोल क्रांतिकारी सैन्यांनी सर्वस्व या देशासाठी अर्पण केलं रक्त सांडलं हा जर काळ आठवला सत्याहत्तर वर्षापूर्वीचा तर निश्चित आजच्या घरात पिढीला पिढी जे जिवंत आहे तुम्हाला याचा फार ज्ञात आहे की कशा पद्धतीने या थोर महात्म्यांनी देशाला स्वातंत्र्य मिळवून देण्यासाठी काय त्याग किती त्याग केला असेल और सब लोगों ने कहा कि अंग्रेज के खिलाफ हमें लड़ना है और अंग्रेज के खिलाफ ये लड़ाई सन अठारह सौ छप्पन को शुरू हुई उसी के फतवा देने के अवज में अल्लाह फल खैराबादी को काला पानी भेजा गया